क्या आपने कभी सोचा है हवा खुद कभी आवाज क्यों नहीं करती? जब हवा धीरे धीरे चलती है सब कुछ बिल्कुल खामोश रहता है। लेकिन जैसे ही हवा किसी चीज से टकराती है आवाज पैदा होती है। पेड़, खिड़की, दरवाजा ये सब मिलकर हवा को आवाज देते हैं। असल में हवा नहीं, उसकी टक्कर ही शोर बनती है। जैसे जिंदगी में हम भी तभी सुने जाते हैं जब हम किसी चुनौती से टकराते हैं। तो टकराने से मत डरिए, क्योंकि आपकी असली आवाज वहीं से शुरू होती है। फॉलो करो फैक्टी टाउ को ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए। और हाँ, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर करना मत भूलना।